पाकिस्तान में वाद जीप है जी और इस तरह की जीप और पाकिस्तान में बहुत कम है ये उस्ताद बता रहे हैं कहते हैं जी कि ये इसके दो दरवाज़े एक साइड पर होते हैं ये इस साइड से खुलता है ऐसे असल मैं मलिक रियाज और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल कार के शाह आज मैं मौजूद हूँ जीप बाज़ार अवलपिंडी में और यहाँ पर बहुत ज़्यादा जीपों की वराइटी मौजूद है मैंने आपको ओवरऑल भी तमाम जीपें दिखानी हैं और स्पेसिफिकली भी मैं इनशाला तब काफ़ी सारी जीपों का जो है ना वो रिव्यू करूंगा और आपको वन बाई वन इन शाह वो रिव्यू पेश करूँगा शुक्रिया आर्मी की ऑक्शन गाड़ियों में से एक है मतलब ऑक्शन जीप में से है नाइनटीन मॉडल की ये माशाल्लाह जीप है और इसको इन्होंने मोडीफाई किया और क्या ही कमाल का, का काम कर रहे हैं इस ऊपर भाई आपने काम किया है इस जीप पे ये इसका सारा आपने किए आपका नाम क्या है भाई मेरा नाम मलिक सरफराज है मलिक सरफराज साहब बहुत शुक्रिया आपका ये मलिक सरफराज साहब फरमा रहे हैं जी कि इन्होंने इस जीप के ऊपर काम की है एफ जे जीप है और एक्चुअली ये है टोटा की मैं कैमरा करीब करके दिखाता हूँ आपको ये टोटा की है और कौन सी नाइनटीन एटी टू एटी टू मॉडल की ये गाड़ी है माशाल्लाह एटी टू मॉडल की है ये

छब्बीस से, अच्छा, से, से, से लाग, तीस लाख के दरियान लगता अच्छा छब्बीस से छब्बीस तीस लाख के दरमियान ठीक हो गया चलो एक दफ़ा फिर मेरे व्यूवर्स को अपना नाम और दुकान का नाम बता मेरा नाम बताए सरफराज साहब शुक्रिया ये वाली जो जीप है ये कौन सी है ये कमांडो जीप है एम वन फाइव वन कमांडो जीप है ठीक हो गया और ये आर्मी ऑप्शन से आई है ठीक है और ये ये जो जिस हालत में है अभी ये ओरिजिनल हालत में ओरिजिनल हालत में हर चीज़ इसकी ओरिजिनल लगी हुई है इंजन भी इसका ओरिजिनल है अच्छा ये भाई इसका इंजन दिखाने लगे हैं ये आर्मी ऑक्शन से आई है जी जीप बता रहे हैं और हर एक चीज़ इसकी ओरिजिनल है इवन इसका ये जो इंजन लगा हुआ है ये भी ओरिजिनल है ये बाइक कौन कितने सौ सीसी का इंजन होता है मैक्सिमम बाईस सौ चौबीस सौ बाईस सौ या चौबीस सौ सी का इंजन होता है ठीक हो गया थोड़ा सा आगे आए ये अगली जीप के बारे में भी थोड़ा सा ये कौन सी है भाई फाइव है ए जे फाइव है Cj5. Cj5. हो गया इसमें भी इसका अपना ठीक हो गया है इसमें पेट्रोल इंजन है ये इसका अपना ओरिजिनल इंजन है ठीक हो गया ये यहाँ पर मॉडिफाई होने के लिए है ठीक है कस्टमर है इस्लामाबाद के हैं वो ठीक हो गया अगर बाकी जो मेरी इस वीडियो को देख कर आपसे राबता करना चाहे तो इसका आपकी इस दुकान का क्या नाम है उन्हें इधर आना चाहिए सिटी सदर रोड जीप मार्केट जीप मार्केट में रोड जीप मार्केट में आ नंबर जाएंगे तो नंबर भी दे देते हैं आपका नाम के अलताफ़ शाह अलताफ़ शाह ठीक है ये अलताफ़ शाह साहब हैं थोड़ा सा पिछली वाली जीप का बता देंगे ये भी मॉडिफाई होने के लिए आई है अच्छा ये भी मॉडिफाई होने के लिए आई है ठीक होगा इस जीप का क्या नाम है ये है। विलेज है? विलेज है अच्छा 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 ठीक है और ये कौन सी कंपनी की आर्मी ऑक्शन की है। आर्मी ऑक्शन से आई हुई है ठीक हो गया ये भी यहाँ पर मोडिफाई होगी ठीक हो गया बहुत शुक्रिया जी कोशिश ऑलरेडी मोडिफाई हो चुकी है और बहुत ही ज़बरदस्त स्टाइल के अंदर इन्होंने इसको मोडिफाई किया है आप ये देख लें इसके अंदर लगी हुई लाइट्स को भी देख लीजिएगा इसके फ्रंट को देखिए और ख़ास तौर पर ये जो इसका बम्पर है ये मैं आपको दिखा रहा हूँ ये ज़बरदस्त किस्म की गाड़ी है और बहुत ही कमाल का स्टाइल और कलर देखें और कलर के साथ साथ अगर आप इसकी सीटें देखेंगे भाई ये जो आपकी गाड़ी आपने ये जीप जो मॉडिफाई की है ये कितनी की है तकरीबन ये अभी डिमांड है सताइस लाख डिमांड है और ये कौन सा मॉडल है उन्नीस सौ पैंसठ मॉडल है ठीक हो गया ये उन्नीस सौ पैंसठ मॉडल की गाड़ी है इस भाई ने इसको मोडिफाई किए और ये सताईस लाख रुपए डिमांड कर रहे हैं ठीक हो इंजन तो अच्छा इंजन एक मिनट दिखा दें ये भाई कह रहे हैं जी कि इंजन भी हम आपको इसका दिखा देते हैं ये देखें जी इंजन और इंजन को भी इन्होंने मॉडिफाई किया भाई इसको इंजन को भी मॉडिफाई किया पूरा है सारा ओवर हाल किया है इंजन भी यहाँ पर आप दोबारा से सेट करते हैं जी जी ठीक हो गया ये इंजन कितने सौ सी है ये बाईस सौ सी सी सीसी इंजन लगा हुआ है बहुत शुक्रिया तराकी का गेर है अच्छा कैसे हैं? ठीक है आप एक मिनट आए अच्छा ये कौन सा मॉडल है भाई ये भी बैतालीस मॉडल है बैतालीस मॉडल बयालीस मॉडल है ये 1942 मॉडल है देखिए जी क्या ही कमाल का इन्होंने इसको डिजाइन इस दिया है और टायर ये टायर्स कितने इंच के होते हैं तकरीबन ये हैं जी 20 इंच के बीस टायर है अच्छा बीस इंच का लगाया हुआ टायर ठीक हो गया ये बीस इंच के बन जाते हैं ठीक हो गया और इसको इंज... आ, इंजन कौन सा लगा हुआ है वो इसको टर्बो इंजन उसको कहते हैं थ्री सी सी का पता नहीं कौन सा थ्री सी टर्बो है ना हाँ ये थ्री सी टर्बो इंजन लगा हुआ है जी और ये 1942 मॉडल की है माशाल्लाह ये देखें इस गाड़ी की लुक देखें बहुत ही ज़बरदस्त है कलर का कंट्रास्ट देखें ने क्या ही कमाल का इसको जो है ना डिज़ाइन किया है देख लिया बहुत ही जबरदस्त और इसके अलावा अच्छा ये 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 जो फ्रंट पे लगी हुई है उसी शेप में तैयार होगी इसमें भी उतना ही खर्चा आएगा और ये कौन सा मॉडल है ये भी, भी पैंसठ मॉडल है अच्छा है। अभी इस पे काम रहता है अभी ये देखें जी इसका काम कंप्लीट नहीं हुआ ये अभी प्रोसेस में है लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त है और ये इंजन का काम भी आप करते हैं जी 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 तो करेंगे। सारा उस अच्छा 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 ठीक हो गया इंजन को भी दोबारा से सेट करेंगे ये इंजन उस शक्ल में हो जाएगा अच्छा ये वाला जो इंजन है ये उस्ताद बता रहे हैं ये वाला जो इंजन है अभी ये इस तरह का है तो फिर इसको चेंज करेंगे तो ये इस तरह का हो जाएगा बहुत शुक्रिया भाई बहुत शुक्रिया अल्लाह आपको ज़ाय ख़ैर बहुत शुक्रिया भाई ये कौन सी जीप है की पचास मॉडल की है और इसका नाम क्या होगा इंडियन, है। इंडियन शेप में ये भाई बता रहे हैं जी कि ये जीप आ, 1950 मॉडल है और ये इंडियन शेप के अंदर है ये देख लें आप जो जीप के लवर्स हैं उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का और ये टायर इसका कितने इंच का होगा तकरीबन 20 इंच का लग रहा है मुझे बहुत ही जबरदस्त ये देखें मैं आपको सीटें भी दिखा देता हूँ। और इसके अलावा इसका ये देखें ऑस्ट्रेलियन कुछ काम इसका होना भी बाकी है आई थिंक भाई ये कौन सी है इसको टोटा कहते हैं जी एफटी 40 एफटी 40 से टोटा कहते हैं डीजल इंजन है इसके अंदर जी डीजल है ये मॉडिफाई होने के लिए आई है जी जी ठीक है ये मॉडल 1970 उन्नीस सौ मॉडल की है ये ठीक है ये भाई बता रहे हैं जी कि ये 1970 मॉडल की गाड़ी है और ये टोटा की है जी और यहाँ पर ये मोडीफाई होगी और इसके अलावा ये कौन सी, ये, सी है सीजा फाइव सीजा फाइव सीजा फाइव अच्छा उन्नीस सौ ये उन्नीस सौ पैंसठ मॉडल है Chisa 5 Chisa 5? 5? Okay. Achha, achha, achha. जी और इस पर काम अभी रहता है अभी सीटें वगैरह नहीं लगी ना जी जी तैयार हो रही है तैयार हो रही है ठीक हो गया ये मुकम्मल जीप जब तैयार होगी तो तकरीबन कितना खर्चा आएगा इस पे ये जो गाड़ी अंदर खड़ी है जो आपको बता रहे हैं ये इनको तैयार हो जाएगी सोलह सतारह लाख में ये तैयार होते हैं कम्प्लीट अच्छा अच्छा ये ऑप्शन से गाड़ियाँ आर्मी ऑक्शन की गाड़ी आती है और सोलह से सत्रह लाख रुपए इस पे खर्चा आगे ठीक हो गया और ये कौन सी ये है, जी? अपना फोटी है जी। अच्छा ये मॉडल आगे उन्नीस सौ बयासी मॉडल उन्नीस सौ बयासी मॉडल की अच्छा। ये गाड़ी है और इस पे काम जारी है इस पे कितना खर्च आएगा गाड़ी बन जाती है जी सोलह अठारह लाख में ये बन जाती है सोलह या अठारह लाख में बनेगी कम्प्लीट तैयार हो जाएगी इसमें इसके टायर्स भी चेंज हो जाएंगे टायर जाएं। और इंजन सेम रहेगा इंजन इसमें डीजल भी डलता है पेट्रोल भी डलता है पेट्रोल भी डीजल भी आपके ऊपर है कि आप जो मर्जी जो मालिक की मर्जी हो उसके मुताबिक करना पड़ता चलें ठीक हो गया आपका नाम क्या है भाई मुरा मुश्ताक मुश्ताक आप ये मॉडिफाई का काम करते हैं बहुत शुक्रिया अल्लाह आपको खुश बीजे 40 बीजे 40 टोयोटा ठीक ये पचास मॉडल है और ये भी टोटा की था, था भी है मॉडल भी है. अच्छा, भी हैं हैं अच्छा बयालीस भी है और पचास भी है और ये कौन सी है ये इसी मॉडल बयालीस मॉडल की है ये टोटा की नहीं नहीं है अच्छा गाड़ी है टोटा ये की ये ये ठीक है ये टोटा है जी जापानी गाड़ी है और ये अमेरिकन है ठीक और ये भाई ये वाली कौन सी है ये भी बेजे फोर्टी है ठीक हो गया जी बहुत जबरदस्त ये भी बीजे फोर्टी है जनाब हाँ जी आपका नाम क्या उस्ताद जी परवेज परवेज उस्ताद आप जीपों की मॉडिफिकेशन का काम करते हैं मैकेनिकल काम करते हैं ठीक हो गया ये जो जीप खड़ी हुई है ये कौन सी है अच्छा उन्नीस सौ पचास मॉडल की ये जीप है जी और ये उस्ताद बता रहे हैं कि मैं यहाँ पर जो है ना इसके मैकेनिकल काम करता हूँ तो जी ये कौन सी जीप है ये वही है ये। ठीक है जी ये भी उन्नीस सौ पचास मॉडल है इसके अलावा काफ़ी ज़्यादा जीपें यहाँ पर आती हैं मोडिफिकेशन के लिए और यहाँ पर उस्ताद लोग काम कर रहे हैं असलैक क्या हाल है उस्ताद ठीक आप वीडियो में आ रहे हैं कोई मसला तो नहीं है कोई मसला नहीं है ठीक है आपका नाम क्या है मेरा नाम है शिबाज भाई ये आप माशाल्लाह टोटा कौन सा मॉडल है ये उन्नीस सौ चौरासी मॉडल की ये टोटा जीप है और ये भाई आप कौन सा काम करते हैं मेरा डेंटिंग का अच्छा ये भाई डेंटिंग का काम करते हैं और ये देखें जी इसके इंजन की कंडीशन ये इंजन इसके अंदर औरिजिनल है

हो गया। ये जा रहा। चार अच्छा चार से पाँच महीने लगते हैं छः महीने भी, भी जी यही बात है कि जो मेरे जो है ना लोग वीडियो देख रहे हैं आपके जहन में ये बात हो कि जब आप ऑप्शन से गाड़ी लाते हैं तो यहाँ पर आप बिल्कुल रफ़ हालत में लाते हैं उसको बिल्कुल वो जैसे ये बता रहे हैं कि बिल्कुल कचरा होती है तो उसको सेट होने में चार से पाँच बल्कि छः महीने भी लग जाते हैं बहुत शुक्रिया ये कौन सी जीप है भाई ये जीप कौन सी है ये कमांडो जीप है कमांडो जीप है जीप। कौन सा मॉडल है ये है छब्बीस सत्ताईस मॉडल है उन्नीस सौ छब्बीस या सताइस अच्छा वाजी वाह जबरदस्त ये कौन से मॉडल की जीप है जिसको आप दोबारा से सेट कर रहे हैं उन्नीस सौ बयासी मॉडल उन्नीस सौ बयासी मॉडल है जी ये की गाड़ी है ये टोटा की ये जीप है जी इसको दोबारा से कलर कर रहे हैं और दोबारा से सेट इसका जो बाद में ओरिजिनल हो ये होगा जी फाइनल डाल रहे हैं अच्छा ये फाइनल लगा रहे हैं ये फाइनल पेंट इसको कर रहे हैं जी माशाल्लाह जबरदस्त लुक है जी बहुत शुक्रिया जी उस और टोटा की जीप है जी और ये पर पूछते हैं उस्ताद से कि ये कौन सा मॉडल है भाई ये वाली जो जीप है ये कौन सा मॉडल है उन्नीस सौ बयासी मॉडल है आपने इसको मॉडिफाई की है दोबारा से तैयार की है माशाला ये देखें जी उन्नीस सौ बयासी मॉडल की है ये गाड़ी जीप है टोटा की और इन्होंने इसको दोबारा से मॉडिफाई की है अभी इस पर काम कुछ हो भी रहा है माशाल्लाह यहाँ पर शेप के अंदर और मॉडल्स के अंदर गाड़ियाँ और जीपें अवेलेबल हैं अच्छा। ये, ये, ये वाली जो जीप है ये कौन सा मॉडल है ये, इंडियन है जी, ये भी उन्नीस सौ बयालीस और ये वाली ये अच्छा ये कौन सा मॉडल होगा ठीक हो गया पैंठ मॉडल है नाइनटीन सिक्सटी फाइव मॉडल की ये जीप है और ये भाई इसको इधर मोडिफाई कर रहे हैं उस साथ आपका नाम से लियाकत अली लियाकत भाई बहुत शुक्रिया आपका बहुत शुक्रिया अगर मेरे ये जो लोग आपकी वीडियो देख रहे हैं वो अगर आपके पास आना चाहें तो ये जीप बाजार के अंदर आएंगे जी, जी मार्केट है ये पुरानी तकरीबन साठ साल पुरानी मार्केट है ये जी जी साल पुरानी मार्केट जी, है जीना जिना रोड पे है ठीक है 1965 मॉडल की ये जीप है जी और ये अमेरिकन है अमेरिकन है या टोटा की है अच्छा अमेरिकन ये अमेरिकन जीप है जी और 1965 मॉडल है इसको भी इन्होंने यहाँ पर मॉडिफाई किया हुआ जी 1942 मॉडल है और इसको इन्होंने मॉडिफाई किया है ये बड़े डिफरेंट स्टाइल के अंदर इस भाई ने इसको मॉडिफाई किया जी ये देख रहे हैं आप पाकिस्तान में वाहित जीप है जी और इस तरह की जीप और पाकिस्तान में बहुत कम है ये उस बता रहे हैं कहते हैं जी कि ये इसके दो दरवाजे एक साइड पर होते हैं ये इस साइड से खुलता है ऐसे और ये वाला जो है ना ये लॉक है अभी इसको खोलें अच्छा ये इस तरह से दोनों साइड से दरवाज़ा खुल जाता है ये बता रहे हैं जी कि ये इसको दोबारा से थोड़ा सा बड़ा भी किया और इसमें सीटें भी माशाल्लाह से ये देखें दो ये लगी हुई है एक ये पैसेंजर सीट एक ड्राइवर वाली इसमें रेंगलर का डैशबोर्ड अच्छा, कौन सा का? का इंजन, अच्छा, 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 अच्छा। इंजन कौन सा का, V8, V8 का अच्छा फोर पॉइंट थ्री इंजन इसमें लगा हुआ है और ये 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 जो अभी जिस हालत में ये जीप है ये भाई कितनी की होगी तकरीबन है जी शौक के पैसे नहीं होते ये भाई बता रहे हैं कि शौक के पैसे नहीं होते बहुत शुक्रिया भाई साह ये आप क्या पेंट बना रहे हैं इधर ये क्या बना रहे हैं परी बना रहे हैं परी बना अच्छा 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 आपका नाम क्या है शेर खान भाई बहुत शुक्रिया आपका माशाल्लाह आपके हाथ में बड़ी सफाई है ये भाई जी इसके ऊपर पेंट बना रहे हैं और पेंटिंग में ये देखें परी बना रहे हैं और शेर खान नाम है इसी तरह है, है जी मुकम्मल अच्छा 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 ये देखें जी बहुत शुक्रिया जी भाई आप उसद ये कौन सा काम कर रहे हैं ये हम डेंटिंग का काम कर रहे हैं अच्छा डेंटिंग का काम कर रहे हैं आपका नाम क्या तो है मेरा नाम मारूफ है ये जी मारूफ भाई यहाँ पर डेंटिंग का काम करते हैं जी बाजार रावलपिंडी के अंदर ये देख रहे हैं आप ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के कारीगर हैं माशाल्लाह बहुत शुक्रिया जनाब

ठीक है ये बहुत पुराना मॉडल लग रहा है और ये वाली जो जीप है ये कौन से मॉडल की होगी ये चौरासी मॉडल है टोटा की है टोटा की ये जीप है 90 फोर्टी टू मॉडल ठीक है ये वाली जीप भाई अभी तैयार कर रहे हैं इसको मॉडिफाई कर रहे हैं और ये भी जो है ना काफ़ी पुराना मॉडल है ये देखें आप छत से भी काम अभी इसका होने वाला है सेवन सीटर ये सेवन सीटर होगी जी तकरीबन बहुत शुक्रिया जी आपका जीप बाज़ार रावलपिंडी के अंदर मैंने आपको मुख्तलफ़ किस्म की जीपों का रिव्यू दिया शॉर्ट सा और बहुत सारी जीपों के बारे में इन्होंने दोस्तों से पूछ के बताया आपको आपने मुझे कमेंट में बताना है कि आपको इनमें से सबसे ज़्यादा अच्छी जीप कौन सी लगी है अगर और अगर आप वो कराना चाहेंगे तो किस स्टाइल में कराना चाहेंगे ये आपने मुझे ज़रूर बताना है अगर आपके जहन के अंदर किसी भी किस्म का कोई भी क्वेश्चन हो इस जीप बाज़ार के हवाले से या किसी किस्म के काम के हवाले से तो आपने कमेंट्स में ज़रूर पूछ लेना है और हाँ एक बात और जहन में रखनी है कि अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज तो आपको मिलती रहें आपका बहुत बहुत शुक्रिया